बापड़ गली, बापड़ जो नाम है वो एक ब्राह्मण फैमिली है, आज भी बापड़ वो नाम के फैमिली उधर रहती है, और वो एक बहुत बदनाम इलाका था एक जमाने में, बहुत बदनाम इलाका, और बापड़ फैमिली पूरे मुस्लिम मंदिरों को उधर से बुला के जो व्यापारी थे, जो किर्लोस्कर रोड के व्यापारी, गणपत गली के व्यापारी, ये लोगों को बुला करके अपने बापड़ फैमिली का भी इसमें कंट्रीब्यूशन है मस्जिद बनाने के अंदर, और ये सब मिलके मस्जिद बनाए हैं, और गाय को बुराई को मिटाने के लिए मस्जिद बनी है, ये बुराई को मिटाने के लिए मस्जिद बनाई है और वहां से मिटी, और आज आके ये सब बात बोलना ये सब गलत है। अल हिंदू देवस्थान इतन ಹಿಂದೂ ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಲ್ಲ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಯಾವ ಮಸೀದ್ ಕಟ್ಟುದು ಇಲ್ಲ, ಯಾವ ಮಂದಿರ ಇರ್ಲಿ ಅವರ ಮಸ್ಜಿದ್ ಡಿಮಾಲಿಶ್ ಮಾಡೋದು ಇದು ಕೌನ್ಸಿ ಮಸ್ಜಿದ್ ಮಂದಿರ ತೋಡಕ್ಕೆ ನೈ ಬನ್ನಿ, ಕೌನ್ಸಿ ಮಂದಿರ ಮಸ್ಜಿದ್ ತೋಡಕ್ಕೆ ನೈ ಬನ್ನ ಸರ್, ಈಗ ಬಾಪಟ್ ಸರ್ ಸವಾಲ್ ಹೇ ಆರ್ಕಿಟೆಕ್ಚರ್ ಬಾತ್ ಐಸಾ ಹೇ ದೇಖೋ ಯಾ ಮುಸಲ್ಮಾನೋ ಕೆ ಪೂರೆ 700-800 साल हुकूमत रहे, जो हुकुमरान रहे वो बाहर से आए, इन्वेडर जो बाहर से आए वो बाहर से हुकुमरान आए, लेकिन कारीगर जो बनाने वाले थे, शिल्पकार जो थे, शिल्पकार वो इंडिया के ही थे, शिल्पकार इंडिया के थे, और ये आप समझ सकते हैं कि जो भी बनाते हैं अपना है तो उन्हें ये उसका एक मार्क, जैसा आज एक ईंट बनाते हैं ईंट का भट्टे के अंदर वो अपना एक नई कंपनी का मार्क लगाता है, एक स्टील का रॉड आता है उसके ऊपर टाटा स्टील JWS स्टील लिखे हुए, कल को 1000 बरस के बाद में हम खोल के देखेंगे टाटा का घर रहता नहीं तो JWS का घर रहता, बोले तो ऐसा नहीं चलता, वो शिल्पकार का एक मार्ग सर। ಈಗ ನೀವು ಹೇಳಿದ್ರಿ ಸರ್ ಈಗ ಬಾಪಟ್ ಗಲ್ಲಿ ಅನ್ನೋ ಹೆಸರು ಮೊದಲು ಗಲ್ಲಿ ಹೆಸರು ತುಂಬಾ ಕೆಟ್ಟಿತ್ತು, ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಇದನ್ನ ಹೋಗ್ಲಾಡಿಸ್ಬೇಕಂತೇಳಿ ಈ ಮಸೀದಿಯನ್ನ ಬ್ರಾಹ್ಮಣರು ಮತ್ತು ಮುಸ್ಲಿಮರು ಸೇರಿ ಕಟ್ಟಿದ್ರು ಅಂತ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಅವರ ಬಾಪಟ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಅವರ ಮಸೀದಿ ಬ್ರಾಹ್ಮಣರ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮಸೀದಿ ನೀವು ಮನವಿ ಕೊಡ್ತೀರಾ? ನಾವು ಮನವಿ ಕೊಡತ್ತೀವಿ, ನಾವು ಮನವಿ ಕೊಡುತ್ತೀವಿ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಡಿ ಸಿ ಸಾಹೇಬ್ ಏನ್ ಕ್ರಮ ತಗೋತೇವೆ ನೋಡೋಣ ರೀ, ಅದ ಮುಂದಿನ ಸರಿಗ ಮಸೀದಿ ಅಭಯ ಪಾಟೀಲ್ ಸರ್ ಪೊಲಿಟಿಕಲ್ ಸ್ಟಂಟ್ ಐತಿ ಇದು, ಎಲ್ಲಾಗೆ ಗೊತ್ತೈತಿ, ಕ್ಲಿಯರ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಇಂಡಿಯಾ ಪಾಲಿಟಿಕ್ಸ್ ಖತಮ್ ಇಂಡಿಯಾದಾಗ ಪಾಲಿಟಿಕ್ಸ್ ಮುಗಿದಿದ್ದು, ಯಾಕಂದ್ರೆ ರೋಡ್ ಮೇಲೆ ಕಾಯಿಪಲ್ಯ ಮಾಡ ಅವ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಈಗ ಯು ಪಿದಾಗ ಇಲೆಕ್ಷನ್ ನಡೆದಿದ್ದೈತಿ ಮತ್ತೆ ಇಲೆಕ್ಷನ್ ಮುಗಿದ ಮೇಲೆ ಪೆಟ್ರೋಲ್ ರೇಟ್ ಹೆಚ್ಚಾಗ್ತಿತ್ತು, ಅಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿಂದ ಪಾಲಿಟಿಕ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ನಾವೇನು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೇವೆ ನಿಮ್ಗೆ ಯಾಕೆ ಗುರುತಾಗೋದಿಲ್ಲ, ಇದು ಎಲ್ಲಾಗೆ ಗುರುತಾಗತ್ತೆ, ಈಗ ಇದು ಪೊಲಿಟಿಕಲ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಐತಿ, ನಮ್ದು ವಿಶ್ವಾಸ ನ್ಯಾಯಾಲಯ ಸರಿ ಅಭಯ ಪಾಟೀಲ್ ಶಾಂತಿ ಬೇರೆ ಇಶ್ಯೂಸ್ ತಗತ್ತೆ ಶಾಂತಿ ಭಂಗ ಮಾಡೋದು ಪ್ರಯತ್ನ ವೋಟ್ ಪೋಲರೈಸೇಷನ್ ಸರಿ ಅಭಯ ಪಾಟೀಲ್ ಅವ್ರ ವಿರುದ್ಧ ಒಂದು ಆರೋಪ ಮಾಡಿದ್ರಿ ಸರ್, ಈಗ ಅಭಯ ಪಾಟೀಲ್ ವಿರುದ್ಧ ನಮ್ ಮುಸ್ಲಿಂ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಮತ್ತೆ ಹಿಂದೂ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಎಲ್ಲಾ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಅದೇ ಹೇಳತ್ತಂದ್ರೆ, ಈಗ ನಫರತ್ ಜೀವಿ ಮಂದಿಗೆ ಅವ್ರ ಇತಿಹಾಸ ಬರಬೇಡ್ರಿ, ನಾವು ಟೈಮ್ ಮುಗಿದ ಮಾಡ್ತೀವಿ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ, ಅವ್ರ ನಮ್ಗೆ ಅಪೀಲ್ ಐತಿ ಸರಿ. ಅಭಯ ಪಾಟೀಲ್ ಅವ್ರದ್ದು ಒಂದು ಹೇಳಿದ್ರು ವಿಚಾರ ಸಾಯಿ ಮಂದಿರವನ್ನ ಧ್ವಂಸ ಮಾಡಿದ್ರು, ಅಭಯ ಪಾಟೀಲ್ ಒಬ್ಬರಲ್ರಿ ಅಲ್ಲ, ಸಿಟಿ ರವಿ ಐತಿ ಬಹಳ ಐತೆ ಫಸ್ಟ್ ಐತಿ, ಇದ ನಫರತ್ ಜೀವಿ ಮಂದಿ ಇದ ಅವ್ರ ಚಿಲ್ಲಾ ಅಲ್ಲ ಸರ್. ಈಗ ನೀವು ಅಭಯ ಪಾಟೀಲ್ ಅವರು ಒಂದು ಸಾಯಿ ಮಂದಿರನ ಒಡೆದಿದ್ರು, ಅದನ್ನ ಮುಚ್ಚಕೋಸ್ಕರ ಇದನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರಿ, ಅದ್ ಹೆಂಗೆ ಅಂತ ಏನಾಗಿತ್ತು ಸಾಯಿ ಮಂದಿರದ್ದು? ಅಭಯ ಪಾಟೀಲ್ ಅವರ ಇರ್ಲಿ ಯಾರು ಇರ್ಲಿ ಅವ್ರ ಸಾಯಿ ಮಂದಿರ ಕಾ ಮಾಮಲಾ ಉನ್ಕೆ ಜಮೀನ್ ಕೆ ಸಾಮ್ನೆ ಮಂದಿರ ಅಂತ 12 ಸಾಲ ಪಹಲೆ ಸೋಶಲ್ ಮೀಡಿಯಾ ವೈರಲ್ ಚಲ
ये क्या है इसकी बात नहीं है सर, करना नहीं, बहुत सारे उनके ऊपर इंटेलिजेंस कॉन्फ्रेंस चल रहा है, बहुत सारे जमीन केसेस के ऊपर उनका ये है, तो वो फैन भटकाने के लिए ये ऐसे ऐसे बात आ रही है सर, कन्नड़ नहीं खेल इतना इशू, अभी जो बात बोली वही कन्नड़ में। अभी साई मंदिर का, साई मंदिर का विषय है, ये तो 18 वर्ष हिंदी में विषय है, ये युवा तंद विषय और सोशल मीडिया का ये क्लिप एकदम वायरल आगे एला कर्नाटकदाग एला इंडियादाग नदी ಅದ ಅವ್ರ ಸಾಯಿಬಾಬಾ ಮಂದಿರ್ ಅವ್ರ ಡೆಮೊಲಿಷ್ ಮಾಡಿದೆ ಸರ್, ಇದ ಅವ್ರ ಅವ್ರ ಭೂಮಿ ಸಲುವಾಗಿ ಅವ್ರ ಅತ್ತೆ ಲ್ಯಾಂಡ್ ಕೆ ಸಾಮನೆ ಮಂದಿರ್ ತಾ ಅವ್ರ ಮಂದಿರ ಕ್ಯಾ ಕಮರ್ಷಿಯಲ್ ಇಸ್ಕೋ ಡೆವಲಪ್ ಕರ್ನೆಕ್ಕೆ ಲೇ ವೋ ಪೂರಾ ಮಂದಿರ್ ಕೋ ತೋಡೆ ಸರ್, ಅಭಿ ಕ್ಯೂ ಹೈ ಇಶ್ಯೂ ಹೋ ಗಯಾ ವೋ ಸಾಯಿ ಮಂದಿರ್ ಔರ್ ಕರ್ಚೆಗಾ ನಾ ಅಭಿ ಇಶ್ಯೂ ಐಸಾ 12 years इतने दिन में कभी नहीं था, अभी वही इतने अभी 100 साल से मस्जिद का इशू भी नहीं था, 100 साल से मस्जिद का भी इशू नहीं था, ये सब बराबर चला था, ये अभी नया नया सोशल चला रहे नहीं। क्या ये, मतलब क्या है क्या? इसका मतलब क्या पॉलिटिक्स है और कुछ भी नहीं है इसका मतलब, क्योंकि कौन से भी हिंदू भाई को मस्जिद का पढ़ाना है, कौन से भी मुसलमान को हिंदू का पढ़ाना है। आज ऐसा है, एक बात मैं आपको बताता हूँ, कहाँ का भी मुसलमान जो है, जो मॉडरेट मुसलमान थे, क्योंकि आज पूरा जमाना पूरा दुनिया तरक्की करी है, मार्स पे जा रहे हैं, जुपिटर पे जा रहे हैं इंसान है, हाँ मार्स मिशन जा रहे, हमारे चंद्रयान जा रहे हैं, तो ये टाइम के अंदर हमारा मुसलमान भी कुरान नहीं पढ़ता था, लेकिन आज जो मीडिया में चलने की वजह से मुसलमान ज्यादा कुरान पढ़ रहा है, यूरोप के अंदर क्रिश्चियंस ज्यादा से ज्यादा इस्लाम कन्वर्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये इनके वजह से ज्यादा ये अटैक करने की वजह से ये सब हो रहा है। ನಾವು ಮನವಿ ಕೊಡತ್ತೆ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಇದು ಟೋಟಲಿ ನೀವು ರಿಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ರಿ, ನಾವು ಡಿಸಿ ಸಾಹೇಬ್ಗೆ ನಾವು ಅಪೀಲ್ ಮಾಡಿ, ನೀವು ಇದ ಎಲ್ಲ ರಿಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ರಿ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಇದ ನಮ್ ಇದ ಶಾಂತಿಲೇ ನಮ್ ಬೆಳಗಾವ್ ನಡೆಸಿದ್ದೆ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಅಲ್ಲ, ಯಾವ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಇಲ್ಲ, ಅದು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ನಡೆದು ಸಲುವಾಗ ನಮ್ ಶಾಂತಿ चलने के लिए हम उनको अपील कर रहे हैं कि ऐसे सब चीजों को इंटरटेन नहीं करते। और इसके अलावा और दो तीन मस्जिद के नाम भी अभी बोलते हैं, वो अभी ऐसा अभी 2-3 मस्जिद में 200 मस्जिद आने वाले और 200-300 बहुत सारी चीज आने वाले, तो इसे हम डीसी साहब से और प्रशासन से हम अपील कर रहे हैं कि ऐसे कौन सी भी चीज में आप इंटरटेन नहीं कर सकते। डीसी साहब को अपील किए तो अभी जो आप बोले बापट ब्राह्मण लोग और मुसलमान लोग दोनों मिलकर ये मस्जिद बनाए थे, तो उसके बारे में कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह प्रोड्यूस करेंगे? वो मस्जिद जो है वो बोर्ड के अंदर रजिस्टर्ड है, पूरा डॉक्यूमेंट्स के साथ ही है, ऐसा विदाउट डॉक्यूमेंट्स कहां का मस्जिद चलता है, आज कौन सा भी जो भी चीज है हमारा पूरा रजिस्ट्रेशन के बाद में ही सब चलता है विदाउट, क्योंकि अभी तो बहुत सारे चीज आ रहे हैं जिससे हमारा रजिस्ट्रेशन करना बहुत जरूरी है, सब डॉक्यूमेंट्स सर। जैसा आप बोले धर्म की एक सियासत है और जिसके पीछे सियासत लोग समझ रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी भाजपा और संघ परिवार ही जीत हासिल कर रहे हैं, क्या लोग भी कन्विंस हो चुके हैं कि धर्म की बुनियाद पर ही सियासत जरूरी? नहीं नहीं, लोग कन्विंस नहीं है, क्योंकि आज मैं लोग कन्विंस नहीं, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आज जो संघ परिवार है आरएसएस जो है अभी थोड़े दिन में 100 साल की होने वाली और 100 साल की उनकी ग्रोथ जो है नेगेटिव है, वो उनका जो संघीय विचारधारा इंडिया में पूरा फेल हो चुका है, क्योंकि अगर आप संघ को आप देखेंगे उनकी तादाद देखेंगे इंडिया के 140 करोड़ पॉपुलेशन में 0.001% भी नहीं है सर, कब पूरे इंडिया में, और ये जो नफरत जीवी को आज वोटों के ऊपर मिल सकते इनकी तादाद नहीं, आम हिंदू आम मुसलमान आपस में भाई भाई है और एक दूसरे की हमेशा से मदद करते आए, इसमें कुछ भी नहीं, ये संघीय विचारधारा के इनको खाली इनके वोटों में, तो मैं यही अपील कर रहा हूँ कि ये पब्लिक इनके बहकाव में नहीं आना। कब अपील देने जा रहे हो डीसी को, कब अपील दे रहे हो? ये कल परसों में हम देंगे, कल परसों में हम देंगे। सर
अभी और एक बात है, परिवार की बात कर रहे हैं, बीजेपी की बात कर रहे हैं। 2011 में नागपुर में हमारा मुस्लिम लीग बीजेपी के साथ अलायंस हुआ था। बीजेपी करके नहीं था वो, आजादी जैसा हमारा बेलगाम था संघ, नहीं नहीं भाई वो आजादी एक जगह आप संघ परिवार को के ऊपर आरोप लगाते हैं कि ये संघ परिवार मुसलमानों के खिलाफ है, दंगा और दहशत फैलाता है, सब बोलता है। लेकिन 2011 में आपका ही मुस्लिम लीग एक बात सुनो, मुस्लिम लीग जो है पूरे इंडिया की तरक्की के अंदर हमारा कॉन्ट्रीब्यूशन है। हम अगर तो कम तादाद में है, हम अगर कमजोर है तो भी मुस्लिम लीग इंडिया की तरक्की के बारे में हमेशा अच्छा सोचती है। और नागपुर महाराष्ट्र में विकास अकाली चल रहे, जहाँ शिवसेना और कांग्रेस मिल के बैठ रही है, जो एक दूसरे के जो दुश्मन आते हैं, वैसा मुस्लिम लीग और श्यामा प्रसाद मुखर्जी की गवर्नमेंट भी बनाई। तुम दोस्ती करते हैं बाहर आके? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। तरक्की के लिए नागपुर सिटी डेवलपमेंट के लिए है, वो सिटी डेवलपमेंट महाराष्ट्र स्टेट के लिए सिटी डेवलपमेंट के लिए बात है। आज भी हम बेलगाम के अंदर भी हम सिटी डेवलपमेंट के लिए हम हमेशा से आगे आगे रहे। आप ये मानते हैं कि बीजेपी के साथ हाथ मिलाने से डेवलपमेंट होता है? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बीजेपी के साथ करके नहीं है, कोई भी आदमी डेवलपमेंट करते हैं तो उसके साथ डेवलपमेंट। हमारा एक ही हमारा सिंगल लाइन एजेंडा है कि इंडिया तरक्की करना, इंडिया जो है यूरोप और अमेरिका से आगे जाना, इतना हमारा है।